ये 7 सलाह हर किसी को माननी चाहिए। पहला, हर महीने पैसे सेव करो। फर्क नहीं पड़ता कितने भी हो, पर सेव करो। दूसरा, अपनी जिंदगी का जो भी फैसला लेना है खुद से लो, क्योंकि आपकी जिंदगी बर्बाद करके दूसरों को घंटा फर्क नहीं पड़ेगा। तीसरा, खुद को एजुकेटेड करें, बुक्स पढ़ो, वीडियो से सीखो, अपनी हेल्थ सुधारो, अपनी बॉडी की ओर देखो। चौथा, किसी पर भी भरोसा मत करो, यहां लोग आपके हमदर्द कम और मतलबी ज्यादा है। पांचवा, हमेशा अपने आप की सुनो, क्योंकि जो काम आप खुद से करोगे उसमें माहिर बन सकते हो। छठा, अकेले चलने का साहस करो, हर समय दूसरों के इंतजार में पीछे मत रहा करो। सातवां, सारी बातें छोड़कर अपने माँ बाप की बात सुनो, क्योंकि वो आपका भला ही चाहते हैं। यकीन मानिए, ये पेज आपका सोच और जिंदगी दोनों बदल देगा। अभी फॉलो करें।